what we read today. आज जो विभाग हमने पढ़ा है, that almost a continuance of that earlier text. वो आज का विभाग पहले विभाग के को जोड़ता है. A couple of Sundays back, a lady came to the church. कुछ रविवार पहले एक महिला कलीसिया में आई. She said, "Pastor, I pray for you daily and for your church also." उन्होंने कहा कि पास्टर जी, मैं आपके लिए और आपकी कलीसिया के लिए हर दिन प्रार्थना करती हूँ. I said, "Praise the Lord." मैंने कहा, प्रभु की स्तुति हो. The second thing she said was, "This church should receive Holy Spirit." दूसरी बात उन्होंने मुझसे कहा कि इस कलीसिया को पवित्र आत्मा पानी चाहिए. Twice she said. दो बार उन्होंने ऐसा कहा. I pray for Holy Spirit. The church should receive Holy Spirit. उन्होंने कहा कि मैंने प्रार्थना की कि इस कलीसिया को पवित्र आत्मा मिल जाए. I was that left a question mark in my mind. She was a visitor of course. वो सिर्फ यहाँ पर विजिटर थे और वो मेरे मन में एक सवाल छोड़ दिया. Now today we are going to go to Ephesus. आज वहाँ से निकलते हम Ephesus जाएंगे. And I'm going to show one of these days about the city of Ephesus. There is no city existing now. I'll show the old ruins of city of Ephesus one of these days. आने वाले दिनों में हो सकता है मैं आपको Ephesus के शहर के बारे में, हालांकि आज के आधुनिक तौर पर वो शहर मौजूद नहीं है, परंतु उस काल में कैसा था और आज उसका क्या बचा कुचा है, Ephesus का शहर है, वो मैं बताना चाहूँगा. Today in this passage we see the clarity of the truth. इस विभाग में आज सत्य की स्पष्टीकरण को हम देखते हैं. Here we find our apostle Paul promised those people at Ephesus in earlier journeys. He's come by. He came to pass that while Apollos was at Corinth, Paul having passed through the upper coast came to Ephesus and finding certain disciples. और 19वें अध्याय की पहली आयत में लिखा है, और जब अपोलोस कोरिन्थ में था तो पौलुस ऊपर के सारे देश से होकर एफेसस में आया और कई चेलों को देखा. And the question here is, have you received the Holy Spirit? सवाल आज ये है कि क्या आपने पवित्र आत्मा को पा लिया? Verse 2 says that, and have you received the Holy Ghost since you have believed? And the answer was, we have not so much as heard whether there be any Holy Ghost. दूसरी आयत में उनसे कहा, क्या तुमने विश्वास करते समय पवित्र आत्मा पाया? उन्होंने उससे उत्तर कर उसे कहा, हमने तो पवित्र आत्मा की चर्चा भी नहीं सुनी. And the next question was, he said unto them, unto what then were ye baptized? तीसरी आयत में सवाल ये आता है आगे, उसने उनसे कहा, तो फिर तुमने किसका बपतिस्मा लिया? There are two questions in this passage. इस विभाग में दो सवाल हैं. We have to clarify these questions. Here, the Paul is trying to clarify to his disciples. अपने चेलों के सामने पौलुस इन सवालों का स्पष्टीकरण दे रहा है. We take the first question here. आज हम पहला सवाल देखते हैं. Now, the first question we take is, are you baptized? पहला सवाल ये है कि क्या आपने बपतिस्मा पाया? Apollos had the same concept when he was in Corinth. पौलुस कोरिन्थ में था तो उसकी विचारधारा एक समान थी. But Aquila and Priscilla explained to them. परंतु अक्विला और प्रिसिला ने अपोलोस को समझाया. And he understood. और फिर वो समझ गया. So he went on. और फिर वो आगे बढ़ा. Now these disciples were having same question on their mind. अब ये जो चेले थे उनके मनों में भी यही सवाल उठ रहे. We have discussed at length in our last two messages. What is John's baptism? What is the baptism the Lord is trying to talk here? हमने दो सप्ताह सीखा, अध्ययन किया कि बपतिस्मा क्या होता है, यूहन्ना का बपतिस्मा क्या था, और जो बपतिस्मा पौलुस यहाँ पर सिखाने की कोशिश कर रहा है. We have to understand these things. हमें ये समझना आवश्यक है. The baptism here, they were baptized. The John's baptism of repentance, that means they were looking forward to Messiah. बपतिस्मा की जो विषय आता है तो यूहन्ना का बपतिस्मा पश्चाताप का की ओर ले जाने वाला बपतिस्मा था, जिसके द्वारा एक व्यक्ति आने वाले मसीहा की ताक में. So that was the baptism of their baptism under the repentance. और वे पश्चाताप के बपतिस्मा ले रहे थे. Now you made this one clear to these people. परंतु ये विषय को इन लोगों के सामने पौलुस ने स्पष्ट किया.
And he said, are you baptized after you received Christ? उसने कहा कि इनसे क्या यीशु को अपनाने के बाद बाद आपने बपतिस्मा लिया? Now what we believe? हम क्या विश्वास रखते हैं? The first thing in our life is the repentance. पहला जो हमारे जीवन में बात आता है वो है पश्चाताप. And as repenting of our sins. और वो पश्चाताप हमारे पापों से. Second thing is receiving Christ as our personal savior. दूसरी बात हम यीशु मसीह को अपना व्यक्तिगत उद्धार करता करके स्वीकारते हैं. It is not the baptism which saves us. बपतिस्मा हमारा बचाव नहीं करता. When you receive Jesus Christ into your heart. लेकिन जब हम यीशु मसीह को हमारे हृदय में शामिल कर लेते हैं. He is our redeemer. तो वो हमारा छुटकारा देने वाला. He is our savior. वो हमारा बचाव करने वाला बनता है. He forgives our sins. वो हमारे पापों की क्षमा देता है. And washes and cleanses us from our sins. और हमें पापों से शुद्ध करता है, उन्हें धो देता है. Make each one of us as his children. और हर एक को वो अपना संतान करके बनाता है. And when they receive Christ. और जब उन्होंने यीशु मसीह को and they were recipients to receive the truth. तो सच्चाई को भी उन्होंने अपने आप शामिल कर लिया. They received their hearts were prepared. उनके जो मन थे वो तैयार हुए. A regenerated heart always as a recipient to the truth. परिवर्तन पाया हुआ जो हृदय होता है वो हमेशा सत्य को अपनाता है. Coming back, clarifying, clarifying the truth. यहाँ पर हम सत्य का स्पष्टीकरण देखते हैं. In the church, we need to understand our position. कलीसिया में हमें अपने स्तर को समझना बहुत जरूरी है. Here, in our Baptist church, we have pastor. हमारे बापतिस कलीसिया में हमारे पास एक पास्टर का होता है. Deacons. डीकन होते हैं. And members. और फिर सभासद. Most important thing is the deacons are very important part of the church. Deacon जो होता है वो कलीसिया में सबसे अहम उदारता उदारता है. They have to be example. उन्हें एक उदाहरण होना चाहिए. People will look up to them. क्योंकि लोग उनकी ओर देखते हैं. And our address, deacons' families are also very important. इसीलिए मैं बताना चाहता हूँ कि जो deacon होते हैं उनका परिवार भी बहुत अहम होता है. Just think about. इसके बारे में सोचिए. I am coming to church and preaching. मैं कलीसिया में आ रहा हूँ, प्रचार करता हूँ. My wife doesn't come. मेरी पत्नी नहीं है. She dresses immodestly. और उनका जो पहनावा है वो बहुत गलत है. And she is not interested in people. और वो लोगों में कोई रुचि नहीं रखती. And before I say amen, she walks out. जो परिवार होता है वो कलीसिया की ओर एक उदाहरण होना चाहिए. डीकन के परिवार. It's not an ordinary position. ये कोई सिर्फ सामान्य ऐसी स्तर में नहीं. If you look into Acts chapter 6. अगर आप प्रेरितों के काम छठे अध्याय को देखें. You see there the qualifications. What kind of people were there? The deacons in the first church. पहली कलीसिया में किस प्रकार के डीकन हुआ करते थे ये आप देख सकते हैं. And they prayed. वे प्रार्थना करते थे. You know, they chose some people. उन्होंने कुछ लोगों को चुना. They were good preachers. वे प्रचारक. They were people of prayer. वे प्रार्थनामय. They were ministering. और वे सेवकाई करते. And they were filled with the Spirit. और वे पवित्र आत्मा से भरपूर थे. These are the qualities we find. और ये हम गुण चरित्र देखते हैं कि कैसे. So. The time starts. We come to 1 Timothy 3rd chapter. There the Paul speaks about the apostolic deacon. It's likewise he speaks about deacons' wives and their families also to be an example. और पहले तो मैं
कुरिन्थियों तीसरे अध्याय की ओर आते आते हमें पता चलता है कि पौलुस ईकन के बारे में इस तरह से बोलते हैं, परंतु साथ ही साथ उसके परिवार, उसकी पत्नी, उसके बच्चों के बारे में। So, deacons cannot say, pastor cannot say, my staff cannot say here, Chotra, Shemi cannot say, you don't talk about our family, you know, it's our personal business, but you know, as far as we want your job, we are doing it. He cannot say that. एक डीकन हो या पास्टर हो या पास्टर की स्टाफ हो जैसे भाई चोटरे शमी सर ये ऐसा नहीं कह सकते हैं कि आप मेरे परिवार के बारे में मत सोचिए, उसके अंदर दखलंदाजी मत कीजिए, ये मेरा प्रॉब्लम है, मैं सही करूंगा, ऐसा नहीं होता। डीकन्स वाइफ्स हैव टू बी सपोर्टिव ऑफ देयर हस्बैंड। एक डीकन की पत्नी अपने पति के कार्यों में उसे मदद करनी चाहिए, उसे सपोर्ट करना चाहिए, बच्चों को भी सपोर्ट करना चाहिए। एंड डीकन्स हैव टू बी फेथफुल टू द लॉ। और एक डीकन को परमेश्वर की ओर विश्वसनीय होना चाहिए। Deacons needs to give their time to the local church. एक डीकन को लोकल कलीसिया के लिए, सारी कलीसिया के लिए अपना समय देना बहुत आवश्यक है। Visiting people, लोगों को जाके भेंट करना, calling people, को उनसे फोन पर बात करना, and taking studies or encouraging others, अध्ययन चलाना या फिर एक दूसरे को प्रोत्साहित करना, being the church on time, कलीसिया में समय पर आना, this is a part of the leadership. ये नेतृत्व का एक गुण होता है। We need to have such kind of people. और हमें ऐसे लोगों की आवश्यकता। For clarifying the truth. हम सत्य के स्पष्टीकरण को पढ़ रहे हैं। About baptism. बापतिस्मा के बारे में। We have got a leader who are actually involved in the church here. हमारे कलीसिया में एक एक लीडर थे जो पूरी कार्यरत थे। And I found out his wife was not baptized by immersion. और मुझे ये पता चला कि उसकी जो पत्नी थी वो वचन के अनुसार बपतिस्मा नहीं पाई थी। Then we curtailed his responsibility slowly. तो हमने उनकी जो जिम्मेदारियां थी उनको थोड़ा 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 करके कम किया। We want to be truthful to the word of God. We have to be honest with the church. हमें परमेश्वर की वचन की ओर ईमानदार और परमेश्वर की ओर और कलीसिया की ओर ईमानदार रहना है। So here is the questioning of baptism and Paul clarified that one. यहाँ को लेकर उठा है और पॉल इसका स्पष्टीकरण दे रहा है। The first thing he asked is, they have never heard about the Holy Ghost. पहला तो उन्होंने बताया कि उन्होंने पवित्र आत्मा के बारे में कभी नहीं सुना। Second thing he asked, do you know about the baptism here? तो दूसरा मुद्दा उसने उनसे पूछा कि क्या तुमने बपतिस्मा के बारे में कभी सुना? They are trying to clarify the second force of the Trinity here. यहाँ पर वो ट्रेड में से जो दूसरा व्यक्ति है उसके बारे में बताया। These people believe the Father, God the Father. इन लोगों ने परमेश्वर पिता पर विश्वास किया है और इन जो मसीहा है उसकी खोज के उनके पास बपतिस्मा तो था परंतु वो पश्चाताप का बपतिस्मा। और पौलुस उन्हें सिखा रहा है कि वो मसीहा यीशु मसीह आ गया है। And, you have to be baptized in His name. और अब तुम्हें जो बपतिस्मा लेना है उसके नाम में लेना है। When the truth is preached, जब सत्य का प्रचार होता है, regenerated heart is always recipient to the truth. तो एक परिवर्तन पाया हुआ हृदय हमेशा सत्य को अपना लेता है। We do not believe in sprinkling as a Baptist church. बपतिस्मा कलीसिया होने के नाते जो पानी छिड़क कर बपतिस्मा देते हैं उस पर विश्वास नहीं करते। We don't believe in infant baptism. हम छोटे शिशु का जो बपतिस्मा होता है उस पर भी विश्वास नहीं करते। But pastor, why like that? आप सवाल करेंगे पास्टर जी ऐसा क्यों? Ours is a local church. हमारी स्थानीय कलीसिया है। We have to have certain creed. कुछ नियम होते हैं उसका पालन करना है। And this is our creed. और ये हमारा नियम। So we are not discuss or no compromise, no argument on that. इस विषय पर कोई बहस नहीं होगी। And if you want to be the member of Chamber Biblical Baptist Church, अगर आप Chamber Biblical Baptist कलीसिया के सभासद होना चाहते हैं, you will be baptized by immersion. तो आपको immersion का baptism लेना जरूरी है। And if not, अगर नहीं, you cannot be the active member of this church. तो आप इस कलीसिया के कार्यरत सभासद नहीं बन सकते। So that was clarified here. यहाँ पर इसका स्पष्टीकरण मिला है। So they received and they were baptized in the name of Jesus Christ. और उन्होंने स्वीकार किया और
negative? उनका उत्तर नकारात्मक. This is a very, very important thing which we need to address. ये बहुत ही जरूरी विषय है जिसका जिसको जिसका उत्तर हमें ढूंढना है. There's a lot of misunderstanding and wrong preaching and different types of sections are formed on this doctrine. इस सिद्धांत को या इस पवित्र आत्मा के विषय को लेकर बहुत से विरोधाभास या फिर गलत सिखोनियां सिखाई जा रही है. Baptism of the Holy Spirit. पवित्र आत्मा का बपतिस्मा. What do other group charismatics and Pentecostals teach? Pentecost कलीसिया या अन्य जो कलीसिया होती है वो क्या सिखा रहे हैं? You should be born again. पहले तो आप नया जन्म पाए होना चाहिए. You should be baptized. आपका बपतिस्मा होना चाहिए. You should wait for the Holy Spirit. आपको पवित्र आत्मा के लिए रुकना चाहिए. Maybe fast and pray. हो सकता है आप उपवास रखें प्रार्थना करें. Then you be baptized by the Spirit. और उसके बाद फिर पवित्र आत्मा द्वारा आपको बपतिस्मा. The result of that. फिर उसका नतीजा ये है. You speak in tongues. तो आप अन्य भाषा में बड़बड़ाने लगेंगे. And you will prophesy. और फिर आप भविष्यवाणी भी करेंगे. And you will do miracles and wonders. और फिर आप चमत्कार करेंगे अद्भुत कार्य करेंगे. This is their teaching. ये सब वो सिखाते हैं. What the Bible teaches about? परंतु बाइबल क्या सिखाता है? The Bible teaches the day a person is born again. बाइबल ये सिखाता है कि जिस दिन पर एक व्यक्ति नया जन्म पाता है, God the Holy Spirit comes and dwells in his heart. परमेश्वर पवित्र आत्मा उसके हृदय में आके वास करती है. Because the Bible very clearly says, without the help of God the Holy Spirit, you cannot even be saved. क्योंकि बाइबल साफ तौर पर हमें सिखाता है कि पवित्र आत्मा की मदद के बगैर एक व्यक्ति उद्धार भी नहीं पा सकता. We are baptized by the Spirit the day we are born again. जिस दिन पर हम नया जन्म पा लेते हैं, हम पवित्र आत्मा का बपतिस्मा पा लेते हैं. First Corinthians chapter 10:12. पहला कुरिन्थियों उसका 12वां अध्याय. Very clearly says, "You are baptized into the body of Jesus Christ." परमेश्वर यीशु मसीह की देह में बपतिस्मा पाते हैं. And you know, at the time you are born again. और ये तब होता है जब हमारा नया जन्म होता है. We are born into the body of Jesus Christ. हम यीशु मसीह के देह में जुड़ जाते हैं. The moment you are born again. और ये तब होता है जब हमारा नया जन्म होता है. So here we find the question. The moment you are born again, in the Ephesians, the book of Ephesians very clearly says that you are sealed until the day of redemption. ऐसे की पत्री साफ तौर पर बताती है जिस दिन पर हम नया जन्म पाते हैं, हम छुटकारे के दिन के लिए हमें जोड़ दिया गया है. The time you are born again, you receive Christ, God the Holy Spirit comes and dwells in your heart. जिस वक्त आप नया जन्म पाते हैं, आपने यीशु मसीह को अपनाया और परमेश्वर की पवित्र आत्मा आपके अंदर वास करती है. And it will stay till the day of redemption. वो छुटकारे के दिन तक आपके साथ बनी रहेगी. That is the seal of God on you. और आप पर परमेश्वर का ये बंधन है. So he will not go and come, he will remain in our hearts. ये ऐसा नहीं कि वो आएगी फिर चली जाएगी, फिर आएगी फिर चली जाएगी. वो हमेशा हमारे साथ रहेगा. And Jesus Christ was about to leave his disciples. जब यीशु मसीह अपने चेलों को लगभग छोड़ने वाले थे, he said, "Send the Lord if you go, what about our life?" उन्होंने कहा कि जब आप चले जाओगे यीशु, तो हमारे जीवन का क्या होगा? Lord Jesus Christ said, "I will go and send a comforter for you." यीशु मसीह ने कहा कि मैं जा रहा हूँ, परंतु आपके लिए एक कंफर्टर भेज रहा हूँ. The comforter, the word is who walks along with you. उसका अर्थ ये है वो व्यक्ति जो आपके साथ साथ चलेगा. That means he will stay with you. इसका अर्थ ये है कि वो व्यक्ति आपके साथ रहेगा. He will lead you and guide you into all the truth. वो आपका नेतृत्व करेगा, आपका मार्गदर्शन करेगा हर सत्य के विषय की ओर. That is why he is the comforter. वो हमारा सांत्वना देने वाला है. He is God the Holy Spirit. और वो है परमेश्वर की पवित्र आत्मा. So before you are born again, हम नया जन्म पाने के लिए, we are listening to the word of God.
घड़ी आप निर्णय लेते हैं कि आप यीशु मसीह को अपनाएंगे और जब आप यीशु को स्वीकार तो परमेश्वर यीशु मसीह आपके अंदर निवास करता है और वो पवित्र आत्मा फिर आपके साथ अंदर हमेशा के निवास ऐसा नहीं है कि आज मेरे अंदर पवित्र आत्मा है परंतु कल अगर मैं झूठ बोलूं तो पवित्र आत्मा मुझे छोड़ के चले नो ऐसा नहीं है छुटकारे के दिन तक परमेश्वर की पवित्र आत्मा हमारे साथ रहेगी और जब पौलुस ने उन पर हाथ रखे तो उन पर पवित्र आत्मा उतरा और वे भिन्न भिन्न भाषा बोलने और भविष्यवाणी करने लगे ये तुरंत विश्वास किया और उन्हें पवित्र आत्मा पाली तुरंत हो जाता What is next? आगे क्या हुआ? Paul laid his hands upon them. पौलुस ने अपने हाथ ऊपर रखे. It is another topic. ये और एक विषय यहाँ से. Laying of hands. हाथ रखना. It is the Old Testament. पुराने नियम में. When people will bring offerings to the Lord. जब लोग अपने पास ले आते हैं. The priest will lay hands on the offering. तो उस भेंट को के ऊपर जो जो याजक होता है वो अपना हाथ रखता है acknowledging the offering उस भेंट को वो स्वीकार करता है telling Lord it is falling in line with your commandment उसे देखते थे उसे मानते थे और फिर वो कहते थे कि परमेश्वर जिस प्रकार का आपका आज्ञा था उस प्रकार से ये किया गया है so I am accepting on your behalf और मैं आपके लिए इसको स्वीकारता हूँ और पुराने नियम में हमें ये सिखाया एनी ज्यूस ट्रेडिशन अदर इंडियन ट्रेडिशन आर यूजुअली बी लाइक वी सी पीपल एल्डर्स पुटिंग हैंड्स ऑन द हेड ऑफ द यहूदी रीति रिवाज में ऐसा था और भारतीय रीति रिवाज में भी कुछ ऐसा ही है हम पाते हैं कि एक बुजुर्ग किसी नौजवान पर अपने हाथ रखता है Speak
भिन्न भाषा में बात करते हैं. If you see the tongue here in the original language, it's a literal organ. यहाँ पर अगर हम जो सही भाषा में देखें तो ज़बान यही इस्तेमाल किया गया है. The tongue means language. ज़बान होती है भाषा कहा गया. Language is communication between two individuals. भाषा जो होती है वो दो लोगों के बीच में वार्तालाप होता है. To exchange their thoughts. जिसके द्वारा विचारों का आदान प्रदान होता है. That is language. ये भाषा होती है. So here they spoke in tongues. यहाँ पर उन्होंने भिन्न भिन्न भाषा में बातें की. There are four times they received the Holy Spirit. चार बार उन्होंने पवित्र आत्मा को पाया. Chapter 2. दूसरे अध्याय में. Chapter 8 among Samaritans. और फिर सामने लोगों के बीच में आठवें अध्याय. And chapter 10. दसवें अध्याय में. And chapter 19. और 19वें अध्याय. Three times they spoke in tongues. तीन बार उन्होंने भिन्न भिन्न भाषा बोली. What are these tongues? ये भाषाएं क्या है? We'll see three different incidences. हम तीन अलग अलग incidents. Now go back to the paper I gave to you. जो पर्चा आपको दिया गया है उसकी ओर आइए. First time in Acts chapter 2. पहली बार ये प्रेरित विकास दूसरे अध्याय में हुआ था. Let's turn over back. हम वहां पर आते थे. Reading verse 1 onwards. हम पहली आयत से पढ़ेंगे. The place is Jerusalem. जगह यरूशलेम है. 12 apostles and others are there. वहां पर 12 चेले और अन्य लोग भी हैं. And here and there are many audience who are unsaved Jews are there. यहां पर उद्धार न पाए हुए ऐसे कई यहूदी लोग. That is mean. And when the day of Pentecost was fully come, second chapter verse 1 I am reading, they were all with one accord in one place. And suddenly there came a sound from heaven as rushing mighty wind. It filled all the house where they were sitting. There appeared unto them flowing tongues like as of fire and sat upon each of them. And they were all filled with the Holy Ghost and began to speak in other tongues as the Spirit gave them utterance. Here we speak first time the believer was speaking in other tongues. That means different language. पहली आयत से चौथी आयत तक हमें पता चलता है कि ये पहली घटना थी जहां पर चेले अन्य अन्य भाषा में बात कर रहे थे. जो अपना नहीं वो अन्य भाषा होता है. Which is not our language, is other tongue. That's what exactly means to our meaning we all get. And what happened further? आगे क्या हुआ? And they were dwelling at Jerusalem, Jews, devout men out of every nation under heaven. And was said, now when this was noised abroad, multitude came together, but confounded and was confused because that every man heard them speak in his, what is it? Read that out loudly. What is that? Own language. What is it, Hindi brother? छठी आयत में लिखा है जब वह शब्द हुआ तो भीड़ लग गई और लोग घबरा गए क्योंकि हर एक को यही सुनाई देता था कि ये मेरी ही भाषा में बोल रहे हैं. Every somebody was able to understand their language. इसका अर्थ यह है कि हम किसी ना किसी को उनकी जो भाषा है समझ में आ रही है. Not that language. ये इस प्रकार से गड़बड़ी वाली भाषा नहीं है. No, this was a language understood by people. ये भाषा लोगों के द्वारा समझी हुई भाषा. Let's see what you are telling. हम देखते हैं क्या कहा गया. Verse 7. सातवीं आयत. They are all amazed. Marvel, saying one to another, behold, are not these which speak Galatians? That means they were speaking with an extraordinary gift from God of Spirit, the language which is understood by somebody over there. और यहाँ पर अचंभा करने वाली बात यह है कि ये लोग ऐसी भाषा बोल रहे थे जो परमेश्वर द्वारा रूप से दी गई भाषा थी और जो भाषा हर कोई वहां पर बोल रहा था. How hear we every man in our own tongue, in our own language, where we were born? और आपके आयत में तो फिर क्यों हम में से हर एक अपनी अपनी जन्मभूमि की भाषा सुनता है? They were listening in their own language. वे अपनी भाषा में सुन रहे हैं. बस लेट इट टेल्स अस वी डू हियर द स्पीच इन आवर टंग्स द वंडरफुल वर्क्स ऑफ गॉड. उन्होंने क्या सुना 11वीं आयत में देखिए परंतु अपनी अपनी भाषा में उनसे
मेरा विश्वास है स्पीकिंग अबाउट जीसस क्राइस्ट वे यीशु मसीह के बारे में बोल रहे हैं हे गॉड वो परमेश्वर है ही केम डाउन टू दिस अर्थ वो संसार में आया गॉड ऑफ वॉचिंग और कुवारी द्वारा जन्म लिया एंड लिव लेसलेस लाइफ और एक पाप रहित जीवन जिया डाइड फॉर द सिंस ऑफ द वर्ल्ड और इस संसार के पापों के लिए मरा एंड बरी और गाड़ा गया रोज़ अगेन ऑन थर्ड डे और तीसरे दिन जी उठा लिव 40 डेज इन दिस वर्ल्ड इस संसार में 40 एंड देन वेंट टू हेवन और फिर स्वर्ग में आरोह हुआ एंड वन डे ही गॉट टू कम टू जज द वर्ल्ड और एक दिन वो जगत का न्याय करने के लिए इज द सेवियर ऑफ द मैनकाइंड और वो मनुष्य जाति का उद्धार करता है इज द मेसाया ऑफ दिस पीपल वो अपने लोगों का मसीहा इज इमैनुएल फॉर दिस पीपल वो अपने लोगों के लिए इमैनुएल ही इज गिवन सैलवेशन टू ऑल मैनकाइंड और पूरे मनुष्य जाति के लिए उसने उद्धार दिया आई एम श्योर दिस इज द वर्ड दिस इज द थिंग व्हाट यू प्रीच्ड ऑन दैट डे और मेरा याद विश्वास है कि जरूर यही बातों का प्रचार उन्होंने उस दिन किया एंड दे स्पोक द मैग्निफाइड गॉड जब उन्होंने बात की तो उन्होंने परमेश्वर को सराहा दे लिफ्टेड अप द नेम ऑफ क्राइस्ट उन्होंने यीशु के नाम को ऊंचा उठाया दे ग्लोरीफाइड हिज नेम उसके नाम को आदर दी कंपेयर दैट फॉर टुडे अब इस घटना का की तुलना आज के घटना की आज के वक्त की ओर कीजिए यू नो व्हाट आप जानते हैं कि आज क्या होता है रीड फर्स्ट कोरिंथियंस 14 चैप्टर वेरी क्लियर है पहला कोरिंथियंस 14वां अध्याय बहुत ही सावधानी से ध्यान से पढ़िए दिस प्रोफेसी इज फुलफिल्ड टू वैलिडेट जोएल सेकंड चैप्टर ये जो भविष्यवाणी पूरी हुई है वो जो योएल की किताब में दूसरे अध्याय में की सम पीपल से योएल चैप्टर 2 टेल्स अस यू नो योर एग्मेंट्स शैल सी विजंस कुछ लोग कहते हैं योएल की किताब तो यहां तक बताती है कि नौजवान व्यक्ति दृष्टांत देखेंगे एंड दे प्रोफेसाइड और फिर वो भविष्यवाणी करेंगे देयर आर अदर थिंग्स रिटन आउट देयर वहां पर अन्य भी चीजें लिखी गई है दे डोंट गो फॉर दोस थिंग्स उन चीजों की ओर नहीं जाते and register to Joel chapter 2 please हम योएल की किताब की और उसका दूसरे अध्याय की बात करते हैं तो बस पढ़िए ना and it shall come to pass afterward that I will pour out my spirit upon all flesh and your sons and your daughters shall prophesy your old men shall see dreams your young men shall see visions and also upon the servants and upon the handmaids in those days I will pour out my spirit I will show wonders in heaven and on earth blood and fire pillars of smoke that said the sun shall be turned darkness and the moon into blood before the great and terrible day of the Lord come. It shall come to pass that whosoever shall call the name of the Lord shall be delivered, for in the Mount Zion in Jerusalem shall be delivered, as the Lord has said, in the remnant whom Lord shall call. Here we find it predicted. यहाँ पर हम जो भविष्यवाणी की गई है वो उसे बात है Another side they said, you're a man, you will catch it, and the hope cross, and David, nothing will happen to you. कोबरा को पकड़ेंगे तो आपको कुछ नहीं होगा पॉइजनस स्नेक्स जो जहरीले सांप होते हैं यू ड्रिंक पॉइजन नथिंग विल हैपन कुछ लोग ये कहते हैं कि आप अगर जहर भी पी ले तो कुछ नहीं होगा दैट द साइंस ऑफ लास्ट डेज क्योंकि ये अंत के दिनों के चिन्ह थे कैन यू बिलीव दिस क्या हम विश्वास करते हैं पीपल से एंग्री पीपल स्टैंड एंड स्पीक सम जिब्रिश लैंग्वेज एंड दे से ओह वर्स चैप्टर 2 इज फुलफिलिंग गॉड या कई बार लोग यहाँ तक कहते हैं कि अगर कोई नौजवान व्यक्ति खड़ा होता है बड़बड़ाने वाली भाषा कहता है तो वो कहते हैं कि योएल की किताब दूसरा अध्याय में जो वचन है वो परिपूर्ण हो गए and at the same token if you give it poison and tell it this is a poison please drink the old drink लेकिन अगर उसी वक्त पर अगर उसे उसी व्यक्ति को जहर का एक कप दिया जाए कहा जाए कि पीजिए दिखाओ वो नहीं करेगा Yes, only Joel 2, pouring of the Spirit, was fulfilled right here in Acts chapter 2. हम देखते हैं कि आत्मा पवित्र आत्मा का उमेलना जो योएल की किताब दूसरे अध्याय में बताया गया है यहाँ पर जो प्रेरितों के काम इस पुस्तक में पूरी हो सेकंड टाइम दूसरी बार चैप्टर 10 एक्स 10 44 ऑनवर्ड्स विल सी 44 की आयत से आगे व्हाट पीटर इज स्पीकिंग दिस वर्ड होली was fell on all them which heard the word. Their circumcision being believed were astonished, as many as came with Peter, because of the Gentiles were also poured out the gift of the Holy Ghost. They heard them speak with tongues and magnified God, then answered Peter. They magnified God speaking in different language. और उन्होंने भांति भांति की भाषा बोलते और परमेश्वर की बड़ाई करते सुना
Then we find here they were baptized afterwards. उसके बाद हम देखते हैं उन्होंने बपतिस्मा लिया. Here second time we find that the people, the Jews, you know, who doubted God's plan, they were there, and God is showing them to validate God's acceptance of Gentiles. और दूसरी बात हम देखते हैं कि वहाँ पर यहूदी प्रेक्षक भी थे जो परमेश्वर के ऊपर यीशु मसीह के ऊपर वो अपना विश्वास नहीं रखते थे, परंतु परमेश्वर ने ये चिन्ह भी था ये बताने के लिए, ये जताने के लिए कि अन्य जातियों को भी उसने अपनाया. थर्ड टाइम इन द नेक्स्ट 19. और तीसरी बार हम प्रेरित काम 19वें अध्याय में जो हमने पढ़ा. सो इफ एट ऑल इट्स अ लैंग्वेज, अगर वो एक भाषा है, तो वो भाषा लोगों के द्वारा समझी जाए हुई भाषा. मोर देन 3 पीपल, और तीन लोगों से ज्यादा ना हो, इंटरप्रेट दैट वन, कि उसका स्पष्टीकरण दे. एंड इफ दे आर स्पीकिंग, बाइबल सेज मस्ट बी स्टे 14 टाइम्स, लेट वुमेन बी साइलेंट. पहला ग्रंथ 14 बात ऐसा आपको अगर बताता है कि अगर वे बात कर रहे हैं तो महिलाओं को चुप रहना बहुत आवश्यक. लेट मेन स्पीक, पुरुषों को कहते हैं कि स्ट्रिक्टली फॉलो दिस, अगर उसको सही तौर पर माना जाए देन नो कंफ्यूजन, तो कोई गड़बड़ी की विषय नहीं. दैट इज ओनली फॉर स्पेसिफिक टाइम फॉर हियर्स, वो सिर्फ उस वक्त के लिए परमेश्वर ने उसे दिया. आफ्टरवर्ड्स आफ्टर दिस वी डोंट फाइंड एनीवेयर, इसके बाद हम इस विषय को कहीं और नहीं पाते. People will say in 1 Corinthians 14 chapter, Paul is telling, I speak to God when I'm speaking in tongues, as if so God will not understand my language. लोग ये कहते हैं कि पौलुस को पहले ग्रंथ 14वें अध्याय में कहता है, मैं जब परमेश्वर से बात करता हूँ तो मैं भाषा में बात करता हूँ. And some say it is a language of angels. लोग ये भी सोचते हैं कि ये जो स्वर्गदूत होते हैं उनकी भाषा है. If you see correctly, dissect this 14 chapter study expositionally, Paul is mocking them, he is not endorsing them. अगर इस अध्याय को पूरी तरह से मनन किया जाए, अध्ययन किया जाए सही तरीके से, तो हमें पता चलेगा कि पौलुस यहाँ पर बढ़ा चढ़ा कर ये नहीं कह रहा है या बढ़ावा नहीं दे रहा है इस विषय को, परंतु उन्हें ठट्टों में उड़ा रहा है इस विषय को लेकर. He spoke different language. वे अन्य भाषा में बात कर रहे हैं. It is understood by different people. और वे अन्य लोगों के द्वारा समझी गई बात. When they spoke, जब उन्होंने बातें, they magnified and glorified the name of Jesus Christ. जब भी उन्होंने इस भाषा में बात की तो वे परमेश्वर यीशु मसीह को आदर किया है और महिमा पहुंचाई है. Everybody else. और ये सब समझ गए. After Acts, we seven churches in the Revelation. We don't find church speaking in tongues. विश्वासियों याद रखिए, इस घटना के बाद फिर अन्य जो कितनी कलीसिया आई थी, जैसे इफिसस की कलीसिया जो विश्वसनीय थी, फिलिपाई की कलीसिया जो विश्वसनीय थी, रोम की कलीसिया वो भी विश्वसनीय थी, और सात अन्य कलीसिया बताई गई है प्रकाशित वाक्य में. इन सभी कलीसिया में आप कहीं पर भी ये घटना नहीं पाते कि लोग अन्य या भिन्न भिन्न भाषा में बात कर रहे हैं. The end of the 14th chapter, 1 Corinthians, Paul said, tongues for unbelievers, not to them that believe. 14:33. और फिर पहला कुरिन्थियों 14 अध्याय 33वीं आयत में लिखा है, क्योंकि परमेश्वर गड़बड़ी का नहीं परंतु शांति का करता है, जैसा पवित्र लोगों की सब कलीसियाओं में है. That is only for the people who do not believe. He will not confuse people at all. वो लोगों को गड़बड़ी में नहीं डालेगा. And verse 22. Therefore, tongues are for a sign not to them that believe, but to them that believe not. अन्य भाषाएं विश्वासियों के लिए नहीं, परंतु विश्वास अविश्वासियों के लिए चिन्ह है, और भविष्यवाणी अविश्वासियों के लिए नहीं परंतु विश्वासियों के लिए चिन्ह है. Be careful of this teaching. इस विषय को लेके सावधान रहिए. This being in tongues, वे उन्होंने भिन्न-भिन्न भाषा बोली. And prophesies. और भविष्यवाणी करते रहे. We'll hold on. हम वहाँ रहे. Look into that next week probably. परमेश्वर की इच्छा हुई तो हम अगले सप्ताह इसे देखेंगे. Today we go with this clarity, the answer. आज हम इस उत्तर के साथ आ जाएंगे. Under what baptism are you baptized? आप किस बापतिस्मा
बपतिस्मा को पाए बैपटिज्म ऑफ रिपेंटेंस पश्चाताप का बपतिस्मा जॉन्स बैपटिज्म वो यमुना का बपतिस्मा क्लैरिफाइड ये स्पष्ट हो गया द बैपटाइज्ड इन द नेम ऑफ जीसस क्राइस्ट उन्होंने परमेश्वर यीशु मसीह के नाम में बपतिस्मा लिया एंड सेकंड दूसरी बात हैव यू सीन द होली गॉड क्या आपने पवित्र आत्मा पाया यू नेवर हर्ड ऑफ आपने कभी नहीं सुना है और प्रे और उसे प्रार्थना की एंड दे बिलीव जब उन्होंने विश्वास किया व्हेन दे रिसीव जब उन्होंने स्वीकार किया दे हैव रिसीव्ड द गॉड ऑफ स्पिरिट और उन्होंने परमेश्वर पवित्र आत्मा को पा लिया द रिजल्ट ऑफ दिस स्पोकन टंग्स नतीजा ये निकला कि वो भिन्न-भिन्न भाषाओं में एंड दे स्पोक इन टंग्स जब उन्होंने भिन्न-भिन्न भाषा बोली ओ नो लैंग्वेज उन्होंने ऐसी भाषा बोली जो जानकारी वाली भाषा थी एंड दे स्पोक बिकॉज़ देयर आर पीपल हु डू नॉट अंडरस्टैंड दैट लैंग्वेज वो इसलिए उन्होंने बोली क्योंकि ऐसी भाषा या कुछ ऐसे लोग थे जो उस भाषा को नहीं समझ पा रहे थे and they spoke they magnified the name of the Lord that everybody understood इसी बात जब उन्होंने अन्य भाषा में बात की तो उन्होंने परमेश्वर के नाम को महिमा दी और उस बात को और लोगों ने भी समझा It's very clear ये बहुत स्पष्ट है today are you looking for this kind of power क्या आप इस सामर्थ्य को पाना चाहते हैं परमेश्वर चंगाई नहीं दे सकता God can heal. परमेश्वर चंगाई देता है No man can take glory. परंतु कोई भी व्यक्ति उसका या उसकी महिमा नहीं चुरा सकता। No, I'm a pastor. मैं खुद एक पास्टर हूँ। I've been 29 years in this ministry. 29 साल से मैं इस सेवकाई में हूँ। I'm like anyone of you. मैं आपके समान हूँ। I don't have any extraordinary power. मेरे पास कोई अन्य चमत्कारी शक्ति नहीं है। क्या ये खुशी का हूँ? मैं धक्का भी नहीं खा सकता मैं किसी को नींद में नहीं ले जा सकता I cannot heal you. मैं आपको चंगाई नहीं देता I cannot call you and tell run and jump and I cannot do that. मैं यहाँ पर आपको बुलाकर कूदो उछल कूद करो दौड़ो ये नहीं कह सकता I went to sickness. मैं खुद भी बीमारी से गुजरता हूँ I sprained my leg for 20 days. मैं 20 दिन तक मेरे पाँव में मोच आ गई है I am having pain. मेरे पैर में दर्द है I go to like you. मैं बस आपके समान हूँ। मैं टेल समान हूँ क्योंकि इसका बस पावर नहीं है। ये कुछ तो ये कहेंगे कि this person doesn't have power. No. There are times God allows me this one. I have to take care of it. And maybe I'm running too much. God is telling slow down for 20 days. कई बार ऐसा वक्त आता है जैसा आप मेरे पैर में मोच आई है वैसा मोच उस दर्द से मुझे गुजरना पड़ता है परमेश्वर शायद मुझे कह रहे हैं कि तुम बहुत दौड़ रहे हो तो थोड़ा आराम करने के लिए 20 दिन आराम करो माय डियर फ्रेंड्स लेट अस नॉट बी कैरीड अवे बाय दिस फॉल्स टीचर्स मेरे मित्रों जो झूठी बात सिखाने वाले लोग हैं उनकी बात सुनकर आप उनके पीछे मत हो The more you listen to them, जितना ज़्यादा आप उन्हें सुनोगे, the more you mix with them, उतना ही ज़्यादा अपने आप को उनमें शामिल भी करोगे। You'll be confused. आप उतनी ही ज़्यादा गड़बड़ी में पड़ जाओगे। Stay true to the word. परमेश्वर के वचन की ओर सत्यता से रहो। Understand. उससे समझो। Learn. उसका अध्ययन करो। Walk. और उसके अनुसार चलो। That's what the truth is. और यही सत्य है। What is prophecy? What happened next in that area? We will look into that one bodily history. भविष्यवाणी क्या है? आगे उस क्षेत्र में क्या हुआ था? ये हम सब देख सकते हैं.